अच्छी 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 गाइस, मुझे मेरे सीरियल ने रुला दिया गाइस। आप लोग मुझे रोने के लिए बोल रहे थे। मुझे अब रुला के आप लोगों को अच्छा लगता है गाइस। जैसे इसमें ये चेंजिंग चैलेंज रुला दिया गाइस। प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और सभी के पास शेयर कर देना। हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। ये मेरी चैलेंजिंग वीडियो का पार्ट 1 है। एक बंदे ने मुझे कमेंट किया था कि दीदी चैलेंजिंग वीडियो लेकर आओ प्लीज़, एक चेंजिंग चैलेंज का मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर आओ। इसलिए मैंने ये वीडियो बनाने के लिए फ़ैसला किया है। तो गाइस प्लीज़ आप लोगों को मेरी तरफ से कौन कौन सी वीडियो चाहिए, मैं कैसी वीडियो बना सकती हूँ, आप लोगों को कौन सी वीडियो की ज़रूरत है, प्लीज़ गाइस मुझे कमेंट करना। मैं आप लोगों के लिए वो सारे वीडियो बनाऊँगी। तो चलिए, आज मेरा फर्स्ट चैलेंजिंग वीडियो है जो कि नो चेंजिंग चैलेंज है। तो मैं ये चैलेंज पूरा करने के लिए आज कुकिंग की कुछ चीज़ें इस्तेमाल करूँगी। देखते हैं कि कुकिंग की किन किन चीज़ों से मुझे आज चेंजिंग चैलेंज करना पड़ता है। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। हे गाइस, आज मैं ले रही हूँ चैलेंज के लिए गरम मसाला की पाउडर और काली मिर्च और जीरा पाउडर। तो चलिए गैस शुरू करते हैं। पहले मैं देखती हूँ गरम मसाला पाउडर, क्योंकि मैं जब कुकिंग करने बैठती हूँ तब इसी पाउडर से मुझे बहुत चेंजिंग होता है। देखती हूँ आज क्या होता है। मैं इसकी स्मेल ले रही हूँ, देखते हैं कब होता है। गाइस इसे भी लगता है आज मैं चैलेंज कर रही हूँ, इसलिए पता नहीं कहाँ चला गया। नहीं आ रहा है गाइस, नहीं आ रहा है गाइस। नहीं आ रहा है गाइस, चलो देखते हैं जीरा पाउडर से आता है कि नहीं। नहीं हो रहा है गाइस। एक आया गाइस, एक आया। धीरे धीरे आ रहा है बस। अच्छी एक एक करके आ रहा है गाइस। देखा गाइस, मुझे रोना भी आ गया है, आप लोग देख ही सकते हो। चेंजिंग चैलेंज ने मुझे रुला दिया सच में गाइस। नहीं आ रहा है गाइस। तो ये था मेरा आज फर्स्ट चैलेंजिंग वीडियो। तो आप लोगों को कैसा लगा गाइस प्लीज़ कमेंट करना। मेरा तो चैलेंज पूरा हो गया, आप लोग भी ट्राई कर सकते हो। मुझे गरम मसाला से ज़्यादा होता है, लेकिन आज क्या बात है, मुझे गरम मसाला ने मेरा साथ छोड़ दिया गाइस। आप लोग देखा ही सकते हो कि मेरे आँखों से आंसू टपक रहा है गाइस। ओके गाइस, तो आप लोगों को अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड कमेंट कर देना, और मैं कैसी कैसी वीडियो ला सकती हूँ आप लोगों के लिए प्लीज़ गाइस कमेंट करना। तब तक के लिए बाय बाय। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस।